वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो यार आज की वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाली है क्योंकि आज हमारी गाड़ी में फाइनली लगने वाला है एग्जॉस्ट, साथ ही साथ बीएमसी का एयर फिल्टर। तो भाई हम लोग अब जा रहे हैं, कॉल आ चुका है भैया का, अब जाते हैं एग्जॉस्ट लगवाते हैं। उससे पहले भाई फ्यूल अप करवा लेते हैं, देन उसके बाद आपको मिलते हैं। तो भाई वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना और मैं बताऊंगा कि मैंने कौन सा एग्जॉस्ट ऑर्डर किया है। तो चलो यार जल्दी से निकलते हैं। गाइस हम लोग यहाँ पे आए थे ईसीयू पे एयर इनटेक बढ़वाने के लिए, लेकिन इन्होंने मना कर दिया। क्यों? इनको लग रहा है हम लोग कोड 6 करवा रहे हैं। कोड 6 नहीं करवा रहे भाई, हम लोग को एयर फ्लो बढ़ाना था क्योंकि परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट डलवा रहे थे ना, इस वजह से। चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, अब चलते हैं। भाई शोरूम हम लोग इसलिए गए थे क्योंकि हम लोग को जो गाड़ी का ECU है ना उसमें एयर फ्लो बढ़वाना था, लेकिन नहीं हुआ क्योंकि उनको लगा हम कोड 6 की बात कर रहे हैं, बट ऐसा नहीं है। और भाई जल्दी से निकलते हैं तौसिफ भाई शॉप पर, वहाँ पे हमारा एग्जॉस्ट भाई रेडी। और मैंने भाई मेरे 1 साल होने वाला है, 1 साल। हाँ जा रहा हूँ कि एग्जॉस्ट RRP नहीं लगवाए। हाँ RRP तो खराब है, अभी जा ही रहा हूँ एग्जॉस्ट चलवा, एयर फिल्टर लगा है। तो भाई जो अभी हमको भाई मिले वो हमारे भाई सब्सक्राइबर थे, इन्होंने मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो किया हुआ है। और ये भाई दूसरी साइड जा रहे थे और उन्होंने मेरे को देख के गाड़ी अपनी मोड़ ली, तो ऐसा प्यार देख के मेरे को बहुत अच्छा लगा। तो भाई ऐसे ही सपोर्ट करते रहो। तो जल्दी से चलते हैं तौसिफ भाई की शॉप और लगवाते हैं भाई एग्जॉस्ट। सो गाइज मैं आ चुका हूँ हमारे तौसिफ भाई की शॉप और हमारा एग्जॉस्ट आ चुका है, जो की है भाई रॉयल एनफील्ड बुलेट सर्विसिंग सेंटर। तो हम लोग आ चुके हैं और तौसिफ भाई अभी नहीं आए हैं, फिर भैया हमारे भैया को तौसिफ भाई जैसे आते फिर मिलाते हैं आपसे। और भी लोग हैं, वो लोग आ गए। इसकी वो पैकिंग निकालो ना। पैकिंग आया वो जाएंगे ना बॉस। हाय डीवी भाई 100 खतरनाक भाई, खतरनाक। ज्यादा वेट भी नहीं है इसका, RRP से बेस्ट हमें के लिए बहुत। RRP तो भाई तौसिफ भाई कैसे हो देख तो लो। आज भाई अच्छा लग रहा है भाई। यार तैयार होके क्यों आया तू? तैयार फायदा, तैयार हो गया काम करना पड़ा तेरे को। जीन्स फट गई, देखो जीन्स फट गई भाई। कौन सी फटी है? क्या बोल रही है यहाँ पे भाई? सुपर मीटियोर में लग रहा है भाई बना। ये कौन सा एग्जॉस्ट है? कौन सा एग्जॉस्ट है? ये ताबे भाई कौन सा है? वो तो नहीं है, क्या नाम है उसका? कौन सा है ये? गाइस इस एग्जॉस्ट का नाम है वेनम ग्लॉसी। देखो मैं इसका कवर दिखा रहा हूँ, ये देखो, ये मेरे को पता था, देखा था। ये भी अच्छा एग्जॉस्ट है, इसका जैसा साउंड आता है वो सुनाता हूँ मैं आपको, ठीक है भाई? यहाँ पे लग रहा देखो न्यू वाली स्टैंडर्ड में शॉर्ट पंजाब, मिनी पंजाब है, लॉन्ग मॉडल। इसका भी साउंड चेक कर। मिनी पंजाब लग रहा है इसमें, BS6 स्टैंडर्ड। अभी ये लग रहा लॉन्ग। अच्छा लॉन्ग उसका अच्छा नहीं करता। हाँ बस एक बुलेट दिखाने वाला हूँ, मतलब भाई खतरनाक, पूरा रेट्रो लुक। देखो कि ये हमारे भैया की बुलेट है, देखो ये देखो भाई, उसका देखो इंजन कवर देखो यार भाई, गोल्डन, मतलब इसके साथ मैच कराया, बहुत प्यारा लग रहा है। देखो पूरा गोल्डन लुक रखा है इसमें पूरा। ये कौन सा मॉडल है अपना? बहुत पुराना इलेक्ट्रा है ये। नहीं स्टैंडर्ड है, 2014 मॉडल, 2014 मॉडल स्टैंडर्ड। भाई क्या लग रही है, खतरनाक क्लासिक है भाई। तो 62 पे कन्वर्ट करेंगे, 62 में। हाँ वही ओल्ड लुक, रेट्रो लुक में। इसका मीटर चेक करो, ओल्ड 5 मीटर लगे। ब्रेक बोल्ट लगा। साउंड आ रहा वेनम का भाई। ये भाई आइडियल साउंड है विदाउट डीबी के लिए। उसको बता देना भाई क्रेजी साउंड, क्रेजी खतरनाक भाई, मजा आ गया भाई। हुआ जहाँ पे हम लोग एग्जॉस्ट लगवा रहे हैं ना, वहाँ पे भाई एक GT निकली, भैया ने जैसी चालू किया ना भाई, क्या मैं एग्जॉस्ट खतरनाक। देखो वो भैया को दिखा रहा मैं, देखना क्या बोलूं भाई, क्या एग्जॉस्ट है, खतरनाक है खतरनाक, मजा आ गया। अपनी GT पे भी लगता है, फिर आपसे मिलाते हैं। भाई एयर फिल्टर को लगाने के बाद हम लोग गाड़ी को आइडल पे छोड़ेंगे 15 मिनट तक, क्योंकि ECU अच्छे से भाई उसको मैप कर लेगा, जिससे
जो एयर इनटेक है वो ज्यादा बढ़ जाएगा, इसलिए हम लोग परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट और एयर फिल्टर लगवा रहे हैं। तो भाई जो स्टॉक एयर फिल्टर है उसको हम लोग ने निकाल लिया है। अब हम लोग परफॉर्मेंस एयर फिल्टर को इंस्टॉल करेंगे। तो देख सकते हो हम लोग इसको इंस्टॉल कर दिए हैं, साथ ही साथ रील भी बन रही है। अगर आपको रील देखनी है तो मैं अपनी इंस्टा आईडी आपको दे दूंगा, वहां जाके आप चेक कर लेना। और भाई अब मैं आपको दिखाऊंगा स्टॉक एयर फिल्टर। गाइस ये हमारा पुराना एयर फिल्टर है, स्टॉक एयर फिल्टर। भाई इसके साथ एक रेडियम आया होगा। फाइनली द वेट इज ओवर। अब बारी है हमारे एग्जॉस्ट को अनबॉक्स करने की, और साथ ही साथ रील भी बन रही है। तो जल्दी से करते हैं इसको अनबॉक्स। मैं बता दूं इसके अंदर है भाई ग्रोलर का परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट, साथ ही साथ मैं लगवा रहा हूँ BMC का एयर फिल्टर। एयर फिल्टर क्यों लगवा रहा हूँ, स्टॉक में भी हो जाता नहीं भाई, स्टॉक वाला ज्यादा एयर इनटेक नहीं करता, और जो परफॉर्मेंस एयर फिल्टर है वो भाई आपको एयर फ्लो बढ़ा देता है, जिससे आपके एग्जॉस्ट का साउंड बहुत ही ज्यादा लाउड और बहुत ही ज्यादा बेसी आता है। और भाई सच में ये बहुत ही ज्यादा लाउड है, आपको ऐसे पता नहीं चलेगा। अगर आप सामने सुनोगे तो भाई बहुत ही ज्यादा प्यारा साउंड आएगा। तो जल्दी से इसको करवाते हैं इंस्टॉल और फिर सुनाते हैं आपको इसका साउंड। So guys, अब एग्जॉस्ट लग चुका है, अब हम लोग इसको करेंगे स्टार्ट। अब हम लोग इसको करेंगे एग्जॉस्ट और 15 मिनट छोड़ेंगे आइडल पे। देन उसके बाद हम लोग आपको इसका स्टॉक साउंड ये DB कलर के साथ, फिर विदाउट DB कलर। नहीं वो सही कर रहा है, सही कर रहा है, नहीं वो छूट जाता है ना, क्योंकि वो छूट जाता है ना फिर फिंगरप्रिंट। बताओ क्यों साफ कर रहे हैं? भाई साहब इसलिए साफ कर रहे हैं क्योंकि भाई एक तो अपनी भाईबंदी भी है, साथ ही साथ गाड़ी चमकेगी और फिंगरप्रिंट भी लग जाएगा इस वजह से। और फिर वीडियो में भी अच्छी लगी और फिर साइन करके आपको बताएंगे कैसा है। टोटल देंगे फिर बताएंगे, पहले DB कलर के साथ बताएंगे। साला जब से तेरा फोबड़ा देखा तब से तू वो अभी ठीक करके देता हूँ, ठीक करेगा, कभी ठीक करेगा। इसकी गारंटी मैं नहीं ले सकता, जल्दी ठीक कर। मेरे ऊपर भरोसा नहीं। हमारा आ जाता फिर बस तो दे दो और हमको छोड़ दो। इसकी माँ करने के लिए, इसकी मायने करने के लिए, पूरा परिवार खोल के रखने के लिए। समझा क्या? लो लो, इसमें भी मेरी गलती है। लो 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 लो, इसमें भी मेरी गलती है। फ्यूल टैंक फुल हो गया, इधर जाना है। अरे एवरेज का तो बताओ। अरे एवरेज कितना खतरनाक है। पनागर से फुल भरा के ना गाड़ी, यहाँ पे 25 किलोमीटर पेट्रोल पंप गए कि देखते कितनी खाली टैंक खोले, पूरा ऊपर तक पेट्रोल भरा। डलवाए नहीं 50 रुपए का पेट्रोल। और वीडियो का हो गया, बना लिए वीडियो बना ली। उसको करो कितना माइलेज निकला। रुक जाओ, अभी घर में देना, अपन आराम से बैठ के घर में करेंगे ना आराम से। भाई ए तू मुंह अंदर रख, पड़ जाएगा तू अब भी मेरे हाथ, ठीक है ना? सोदी कर रहा है। गाड़ी देखो, बताओ कौन सी गाड़ी ले। सॉरी आदि भाई गाड़ी कौन सी? अपन लेते हैं दुकाटी V4। बहनी के लिए V4 समझाओ यार। 2023 मॉडल। उसकी पसंद ही ना सबसे खराब बाइक पे कौन सी वो बताया था? Peugeot बिट प्लेन जी कौन सी सबसे गाड़ी? ये देख ले भाई 250 सीसी में सबसे फास्टेस्ट बाइक। कोई फास्टेस्ट बाइक भाग यहाँ से। इसके सामने दिया कहीं का 360 है। 360 650। वाह वाह, गाड़ियों का पता नहीं है, आ जाएंगे गाड़ी। मैं NS का सोच रहा था। तू जा 190 टॉप स्पीड है। उसको भगाओ दिमाग कर। आइडल पे वो करना पहले, ठीक है? चाबी हम लोग को दो जा दो। चलो भैया को दो। जाओ आइडल पे क्या हो रहा है दिमाग कर? मुझे मालूम है, आइडिया नहीं पिलूंगा भैया। रुक जाना, अभी तो DB कलर नहीं निकला। DB कलर नहीं निकला। 15 मिनट इसको भाई आइडल पे रखेंगे, उसके बाद DB कलर निकालेंगे, फिर उसके बाद DB कलर के साथ आइडल साउंड सुन लो। DB कलर के साथ सुनो, साउंड नहीं है सिर्फ 5 मिनट मेरे भाई। DB कलर के साथ कुछ नहीं लग रहा, DB कलर निकलना है। पीछे देखो, बस कर तो ये लगा है ना जो, ये स्क्रू खोलेगा और निकल जाएगा। डीबी क्लियर रे, नहीं पता तेरे को नहीं पता कुछ। वीडियो नहीं दिखाएगा तो नहीं कर 15 मिनट उसको उसके बाद कर देगा। तुम्हारी तसल्ली भी नहीं, लेकिन एक बात ध्यान रखना,
वीडियो जरूर देखना, लेकिन वीडियो का यूज उसके थ्रू कुछ भी मत करना, वरना गाड़ी का इंजन खुलवा के बैठ जाओगे। आधा कुछ दिखाते हैं और रहता कुछ है, आधी बीच की काट देते हैं। तो आप देखो तो वीडियो वाले हो। तो 15 मिनट नहीं रखना चाहिए क्यों भैया? 15 मिनट नहीं रखना चाहिए। ऐसा कुछ नहीं है, गाड़ी में अगर ऐसा होता तो कंपनी वाले नहीं बोलते कि सुबह स्टार्ट करो तो 1 घंटे के लिए छोड़ दो। तो भाई अब बारी है डीवी कलर निकालने की, और फिर सुनते हैं इसका भाई देसी साउंड। क्या रहे भाई एक्साइटमेंट है भाई, बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट है भाई। बनाकर महल्ला बचाने वाले मतलब। रैप तो मैं ही करूंगा पहले। अपना अपार्टमेंट आप जहाँ भी ले जाओ वहाँ पे चलाओ बस तबीयत या नीचे उतार ले पैसा भी लेके आ रहे हो? क्रेजी मैन, कैसा मजा आया? अरे लगा के दिए ना, बहुत पता ना ज्यादा लाउड ना ज्यादा। चाय पियोगे आप लोग? तू राइड लेके जा, चाय पियोगे? लेके आना इधर पे, एक एक सब राइड लेके आओ, पहली बार दे रहा हूँ। अब आपसे किया ओए चाय कौन कौन पिएगा? नहीं अबे साले और ओए तू पिएगा? तू नहीं पीता भाई, 2 ले लेना भाई। नहीं नहीं कितना ना हो पाएगा। सबसे बेस्ट गाड़ी का फील वहीं से पता चल जाता है। फाइनली गाइस, जैसा मैंने बोला था कि 10K जब हो जाएंगे हमारे तो मैं एग्जॉस्ट डलवा लूंगा, तो मैंने लगवाया भाई फुल परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट, साथ ही साथ BMC का एयर फिल्टर। तो इसका मुझे अप्रोक्स कॉस्ट पड़ गया भाई 26,000, थोड़ा डिस्काउंट हो गया था, और 1000 रुपये जो थे वो लेबर चार्ज लग गए। तो यार एग्जॉस्ट बहुत ही प्यारा है, बहुत ही प्यारा साउंड है, आप लोगों ने सुन लिया होगा, इसलिए मैंने टर्नल के पास किया था। तो यहीं पे करते हैं वीडियो को एंड। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, ग्रोलर का, और सब्सक्राइब करना मत भूलना। और भाई इसकी माइलेज वीडियो भी आ जाएगी, साथ ही साथ हम एग्जॉस्ट के साथ माइलेज निकालेंगे, एक स्टॉक वाला और एक भाई अपना परफॉर्मेंस। 10 के फॉलोअर्स किसमें हो गए? 10 के फॉलोअर्स हमारे इंस्टाग्राम में हुए भाई, तो उसकी खुशी में मैंने एग्जॉस्ट लगवाया था, और मैंने आप लोगों को प्रॉमिस किया था कि मैं 10K फैमिली में एग्जॉस्ट चलवाऊंगा। तो चलो यार इस वीडियो को यहीं पे करते हैं एंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।